तो दोस्तों हार्ड ड्राइव्स के ज़माने तो गए। हार्ड ड्राइव्स तो बस आपके होमवर्क स्टोर करने के काम आती है, बट जब बात आती है एसएसडी बाय करने की, सबसे बड़ी कंफ्यूजन होती है कि आप एक M.2 एसएसडी की तरफ जाएं या एक SATA की तरफ जाएं। दोनों में फर्क क्या होता है, चलो डिस्कस करते हैं। SATA पोर्ट्स दोस्तों इंट्रोड्यूस करे गए थे आपकी हार्ड ड्राइव्स एंड एसएसडी को कनेक्ट करने के लिए, एंड उससे पहले पाटा पोर्ट्स आते थे जो कि लो स्पीड प्रोवाइड करते थे, एंड उसको रिप्लेस करने के लिए ही SATA पोर्ट्स इन्वेंट किए गए थे ताकि आपको बेटर स्पीड एंड कंपैटिबिलिटी मिल सके। SATA ड्राइव्स का एवोल्यूशन आता है अर्ली 2003 से, जो कि आपको SATA 1.0 से आया था एंड आपको 150 Mbps की स्पीड प्रोवाइड कर देता था। एंड कट टू नाउ SATA 3.3 2016 में आया था, वो आपको 600 Mbps की स्पीड प्रोवाइड कर देता था। तो मतलब आप देख ही सकते हैं कितना ज्यादा फर्क देखने को मिल रहा है। तो लाइफ में दोस्तों तेजी आ चुकी थी एंड हमें चाहिए था एक नया पोर्ट जो कि हमें बेटर स्पीड प्रोवाइड कर चुकी है, एंड SATA पोर्ट्स तो अपनी सैचुरेशन पे पहुंच चुके थे, वो 600 Mbps से ऊपर प्रोवाइड ही नहीं कर सकते थे। तो आया था, इंट्रोड्यूस करा था M.2 स्लॉट जो कि आपको लीप्स एंड लीप्स बेटर परफॉर्मेंस प्रोवाइड करता था। फर्स्ट इंट्रोड्यूस इन 2013, M.2 SSD was providing you a freaking 10 Gbps speed which was insane, and cut to now, oh boy, आपको 128 Gbps की स्पीड प्रोवाइड कर जाती हैं SSDs विद PCI 5 इंटीग्रेशन, जो कि बहुत बढ़िया है। एंड 1 TB SATA SSD विद 550 Mbps स्पीड विल कॉस्ट यू अराउंड 5000 रुपीज, एंड M.2 विद अराउंड 4200 Mbps स्पीड विल कॉस्ट यू अराउंड 5000 रुपीज। चॉइस इज योर्स।